वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अब्दाल और आप देख रहे हैं मिस्टर अब्दाल एक्सपेरिमेंट। आज की वीडियो में ये स्पार्क प्लग रिपेयर करने का तरीका बताते हैं, इसको कैसे रिपेयर किया जाता है। इसके ऊपर ये जो कार्बन आ जाता है इसको हम कैसे साफ़ करते हैं, प्रोसेस शुरू करते हैं। ये देखिए स्पार्क प्लग बिल्कुल रिपेयर हो गया है। ये वाली जगह बिल्कुल साफ़ कर दी है हमने। ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।